अल्लाह क्या हुआ? अल्लाह अल्लाह बस। हेलो एवरीवन, दिस इज़ सुलमान फिरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक एडजस्टमेंट दिखाने वाला हूँ एक सीपी बच्चों की। अच्छा, हमारे पास जो सीपी बच्ची है इसकी एज है 8 साल और सीपी बच्चे के लिए कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा मुफीद होती है। उसकी वजह ये है कि जो स्पाइन का जो नेचुरल अलाइनमेंट है, जब हम इसे एडजस्ट करते हैं तो होता ये है कि जो ब्रेन का, नर्वस सिस्टम का जो पैरासिम्पैथेटिक पोर्शन है जिसका काम रेस्ट, रिकवरी, डाइजेशन है, वो स्टिमुलेट होता है। बच्चा जो है अपनी जो उसकी प्रोग्रेस है, डेली रूटीन की जो उसकी प्रोग्रेस है वो बेहतरीन होती है, उसका जो अपने आप को संभालना है वो बेहतरीन होता है। तो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर आपका कोई जानने वाला सीपी है या किसी का बच्चा सीपी है तो उस तक ये वीडियो लाजमी पहुंचाइएगा। ज़रा डर तो नहीं लग रहा? हाथ ऐसे, अल्लाह, ढीला, अच्छा आपको मैंने करवट दिलानी है। ये इधर, ये हाथ जरवा का छोड़ेंगे, ये बस। दर्द तो नहीं हुई? से इधर इधर, अल्लाह। ये खुश क्यों होती है? क्लैपिंग भी करती है? क्लैपिंग करती हो आप? क्लैपिंग करती हो ना? क्लैपिंग करके दिखाओ। करके बताओ ज़रा। बिस्किट देंगे फिर डॉक्टर सलमान। चलें जी, गर्दन को करें जैसे कल किया था। करें करें, इधर ही मामा, इधर ही हैं। गर्दन ऐसे, ये हाथ इधर रखेंगे ऐसे, करें। अल्लाह क्या हुआ? एक और इधर से भी इधर देखेंगे। ये ऐसे, ये ऐसे, अल्लाह। मज़ा आ रहा है? अंदर तो स्ट्रेचिंग वगैरह में दर्द होती है वैसे। एक मिनट, अच्छा अब ठीक रहती है। अल्लाह, उल्टा लेटेंगे, बाजू पीछे करेंगी, पीछे, ये ऐसे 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 ऐसे, दूसरा भी ये ऐसे। ये खुश क्यों हो रही है ये नहीं मुझे समझ आ रहा। चलें, सर पीछे, बाजू पीछे, ऐसे नीचे कर लेंगे, ऐसे, गर्दन भी नीचे, एक तरफ ऐसे, मामा की तरफ मुंह कर लो ऐसे। अल्लाह, चलें एक दफ़ा फिर हम जा रहे हैं, हम अंदर चले जाते हैं, ठीक है? चलो आखिरी दफ़ा करते हैं, चलो कर लें। चलो ये नीचे, ये भी नीचे, गर्दन इधर, ये ऐसे करें, गर्दन उस तरह अभी तो किया ही नहीं हमने। अल्लाह, चलो अब बैठेंगे। चलो बैठेंगे। ये आपसे पूछ के चलती है? मैं कहूँ तो मान लेती। डरती है मेरे ख्याल से आपसे। नहीं। अच्छा चलें, बैठें, ऐसे ऐसे, इधर, ये दूसरी तरफ, ये लास्ट, चलो जी, चलो जी।